जांजगीर चांपा के अग्रसेन भवन में आयोजित कांग्रेस के संगठन सृजन कार्यक्रम की प्रेस वार्ता के दौरान एक अनोखा दृश्य देखने को मिला। प्रेस वार्ता में एआईसीसी के ऑब्जर्वर बनकर पहुंचे विवेक बंसल मंच से संबोधित कर रहे थे। उनके साथ कांग्रेस विधायक जिला अध्यक्ष और ऑब्जर्वर दल के सदस्य सत्यनारायण शर्मा, इंग्रिड मैकलाउड और जनक ध्रुव भी मौजूद थे। वहीं इस दौरान पूर्व मंत्री सत्यनारायण शर्मा मंच पर ही नींद में खर्राटे भरते दिखाई दिए। ये दृश्य देखकर मीडिया प्रतिनिधियों ने सवाल किया तो पूर्व मंत्री शिव डहारिया ने हंसते हुए कहा, शर्मा जी मंथन कर रहे हैं। ये मजाकिया जवाब सुनकर वहां मौजूद सभी लोग मुस्कुरा उठे। घटना का वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है और लोग कांग्रेस नेताओं के संगठन सृजन के प्रति गंभीरता पर व्यंग कर रहे हैं। रायगढ़ से अनिल तिवारी की